इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किसी भी सिलाई मशीन के ऑटोमेटिक नीडल थ्रेडर का उपयोग कैसे किया जाता है। साथ ही यह भी जानेंगे कि ऑटोमेटिक नीडल थ्रेडर कैसे काम करता है। तो सबसे पहले मैं एक बार नीडल में धागा लगा के दिखाता हूँ। अब हम देखेंगे कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। उसके लिए मैं धागे को निकाल लेता हूँ और साथ ही प्रेशर फुट को भी निकाल देता हूँ ताकि दिखाने में आसानी हो। नीडल थ्रेडर का उपयोग करने के लिए नीडल का ऊपरी पोजीशन में होना जरूरी है। फिर नीडल थ्रेडर को नीचे लाएंगे, फिर दाहिने सिरे को आगे की तरफ करेंगे। फिर धागे को लेते हैं, इसका एक सिरा यहाँ पे और दूसरे सिरे को यहाँ पे फंसा देंगे। यहाँ पे एक हाथ से धागे को पकड़े रहेंगे और दूसरे हाथ से नीडल थ्रेडर को पीछे ले जाते हुए ऊपर उठा देंगे। अब आप देखेंगे कि धागा का एक सिरा बाहर आ गया है। उसे खींच के बाहर निकाल लेते हैं। तो देखा आपने कितना आसान है इसका इस्तेमाल करना। चलिए एक बार फिर से देखते हैं। नीडल थ्रेडर को नीचे लाएंगे, धागे के एक सिरे को पहले स्थान पे तथा दूसरे सिरे को दूसरे स्थान पे फंसाएंगे और फिर नीडल थ्रेडर को पीछे खींचते हुए ऊपर उठा देंगे। ये हमारा धागा बाहर आ गया। चलिए अब हम यह देखते हैं कि नीडल थ्रेडर काम कैसे करता है। यहाँ से सब कुछ साफ दिखना चाहिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, नीडल थ्रेडर में यहाँ पर एक पिन लगा हुआ है। दिखाता हूँ मैं आपको। ठीक यहाँ पे बहुत ही छोटा सा बारीक पिन है। अब होता ये है कि जब नीडल थ्रेडर को आगे की तरफ करते हैं तो ये पिन होल से होता हुआ आगे निकल जाता है और जब आप धागे को दोनों सिरों पर फंसाते हैं तो यह पिन में भी फंस जाता है और जैसे ही इसको पीछे की तरफ खींचते हैं तो धागा भी खींचा चला जाता है और बस हमारा काम हो जाता है। तो इसके काम करने का तरीका बिल्कुल ही आसान है। देखिए हमने धागे को दोनों सिरों पे फंसाया तो यह साथ ही इस पिन में भी फंस गया और जब हम नीडल थ्रेडर को पीछे की तरफ खींचेंगे तो वो अपने साथ धागे को भी पीछे खींच लेता है, यानी कि पिन अपने साथ धागे को भी पीछे की तरफ खींच लेता है, जिससे कि धागा नीडल से होता हुआ पीछे की तरफ चला जाता है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम ये देखेंगे कि अगर आपका नीडल थ्रेडर काम नहीं करता है या ऐसा होता है कि जो पिन है वो नीडल के होल से बाहर नहीं आता है तो आपका नीडल थ्रेडर अच्छे से काम नहीं करेगा और इसको फिक्स कैसे करना है।